قريبا ان شاء الله تعالى. نفعنا الله بعلومهم وقيودهم، امين. بسم الله الرحمن الرحيم. باب، حدثنا ابو اليمان قال حدثنا شعيب عن الزهري قال اخبرنا ابو ادريس عيد الله بن عبد الله ان عبد الله رضي الله عنه وكان شهيد بدر وهو احد النقباء ليله العقبه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحوله عصابه من اصحابي بايعوني على ان لا تشركوا بالله شيئا ولا تسرقوا ولا تزنوا ولا تقتلوا اولادكم ولا تاتوا ببهتان تفتضونه بين ايديكم وارجلكم ولا تعصوا في معروف فمن وفى منكم فاجره على الله ومن اصاب من ذلك ومن اصاب من ذلك شيئا فعوقب في الدنيا فهو كفاره له ومن اصاب من ذلك شيئا ثم ستره الله فهو الى الله ان شاء عفا عنه وان شاء عاقبه فبايعناه على ذلك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين، أما بعد. مصنف رحمة الله تعالى نے یہاں باب ذکر کیا ہے، لیکن ترجمة الباب کو ذکر نہیں کیا، ایسی جگہ کو باب بلا ترجمہ کہتے ہیں، تو یہ باب بلا ترجمہ ہے. سب سے پہلے بات یہ ہے کہ باب بلا ترجمہ کا مطلب کیا ہے، یا کس وجہ سے ہوتا ہے، یا اس کا کیا مقصد ہے. شعرا کے اس میں کل 6 قول پائے جاتا ہے. شعرا ان کی 6 وجوہات بتاتے ہیں کہ باب بلا ترجمہ کا کیا مطلب ہے. ایک تو یہ ہے کہ اس باب میں جو حدیث ذکر کی گئی ہے، یا اس باب میں جو حدیث ہوگی، اس حدیث کا تعلق ما قبل کے باب سے بھی ہوگا، اور ما قبل کے باب کے علاوہ کوئی اور دوسری چیز بھی بیان ہوگی، جس کی وجہ سے اس حدیث کو پہلے باب میں مکمل ذکر نہیں کیا گیا. اگر ذکر کیا جاتا تو کچھ مناسبت ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ زیادہ چیزیں مناسبت سے دوسری ہوتی ہے، اس وجہ سے اس کو ذکر کیا گیا. ان کے علاوہ دوسرا جواب ہے کہ مصنف رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جو اس کو بعد میں لکھنے والے تھے، لیکن وہ رہ گئے، یا کاتب کی غلطی ہے یا راوی کی غلطی ہے. لیکن یہ سارے جوابات تو ہو سکتے ہیں، ممکن تو ہے، لیکن امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے تصنیف کے بعد جب اتنے طویل زمانے تک اس کا درس بھی دیا ہے، تو پھر اس صورت میں کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو اس ترجمۃ الباب کو منعقد کرنے کا موقع نہیں ملا، یہ صحیح نہیں ہے. بلکہ حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے جو توجیہ ہے، وہ سب سے زیادہ قوی اور مناسب معلوم ہوتی ہے. حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے تنشیط الاذہان کے لیے، یعنی تمہارے ذہن کو تیز کرنے کے لیے، یا تمہارے ذہن کا امتحان لینے کے لیے، یا تمہاری صلاحیت اور استعداد کو معلوم کرنے کے لیے، امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے باب تو ذکر کیا لیکن ترجمۃ الباب کو ذکر نہیں کیا، اور اشارہ کر دیا اس بات کی طرف کہ اب تک تم بہت ہی ترجمۃ الباب کو دیکھتے چلے آ رہے ہو، اور تمہیں معلوم بھی ہے کہ ترجمۃ الباب کیا ہوتا ہے، کس طریقے سے طے کیا جاتا ہے، اور اس کا مقصد کیا ہوتا ہے. ذرا تم بھی اپنی صلاحیت سے، اپنے استعداد سے یہاں پر ترجمۃ الباب کو منعقد کر کے دیکھ لو. ایک وجہ. دوسری وجہ یہ بیان کی جاتی ہے کہ اس ترجمۃ الباب میں، اس حدیث میں اور بھی بہت سارے مسائل ہیں، لیکن اگر ترجمۃ الباب کو منعقد کرتے تو یہ مطلب ہوتا ہے کہ اس حدیث سے یہی ایک مسئلہ ثابت ہوتا ہے. اس وجہ سے مصنف رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے یہاں پر ترجمۃ الباب کو ذکر کرنے کو چھوڑ دیا. حضرت اکبر شیخ الحدیث صاحب نور اللہ مرکدو فرماتے ہیں کہ امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے یہاں پر ترجمۃ الباب اس وجہ سے ذکر نہیں کیا کہ آگے جو باب ترجمۃ الباب انہوں نے ذکر کیا تھا، امام بخاری رحمۃ اللہ نے جو ترجمۃ الباب آ کے بیان کیا تھا، اس کو وجہ یا اس کی علت بیان کرنے کے لیے امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے دوسرا باب بیان کیا، اور اس دوسرے باب میں ترجمۃ الباب کو منعقد نہیں کیا کہ
क्या है जिसकी वजह से तुम्हें मालूम हो जाए कि फलानी चीज के जो सबूत पहले बाप में किया गया है उसकी वजह क्या है। मसलन इससे पहले जो बाप जिक्र किया गया था उसमें बताया गया था बाबो हुब्बिल अंसारे, अंसार यानी मदीना मुनव्वरा में जिन लोगों ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबाए किराम रिजवानुल्लाह तआला अलैहि मजमईन की जो नुसरत की थी उसको अंसार से ताबीर किया गया था। कल पिछला कल बताया था औस और खजरज नामी दो कबीले थे और दो कबीलों ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत ही ज्यादा नुसरत फरमाई थी सहाबाए किराम रिजवानुल्लाह तआला अलैहि मजमईन की, और इस्लाम की इस वजह से उनको अंसार से ताबीर किया गया। औस और खजरज का लकब उनसे क्या है खत्म हो गया और अंसारी का लकब लिया गया। बहरहाल अंसार की जो फजीलत थी वो उस बाप से मालूम हुई थी इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह। अब इस हदीस के जरिए से ये बताना चाहते हैं कि अंसार की जो मोहब्बत मिन अलामत इस्लाम मिन अलामत ईमान है वो क्यों है, उसकी वजह इस बाब में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह को बयान करना चाहते हैं। इस वजह से इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने यहाँ पर तर्जुमतुल बाब को मुनाकिद नहीं किया। बहरहाल बाबुन हदसना अबुल यमान काल हदसना शोएब अने जोहरी काल अखबरना अबू इदरीस आयजम बिल्ला इब्न अब्दुल्ला अन उबाद इब्न सामित रदी अल्लाह तआला। ये हदीस हजरत उबादा इब्न सामित रदी अल्लाह तआला से है। हजरत उबादा इब्न सामित रदी अल्लाह तआला हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा में बहुत ही ऊंचे दर्जे के ये सहाबी हैं। मदीना मुनव्वरा वाले हैं और मदीना मुनव्वरा से आए थे और पहले मुसलमान हुए थे। इब्तिदाई इस्लाम वालों में भी है और भी बहुत सारी फजीलत है। बहरहाल हजरत उबादा इब्न साबित रदी अल्लाह तआला से ये रिवायत है वो काना शहीद बदरन, और पहली इनकी फजीलत और पहला इनमें जो बड़ी चीज है वो गजवे बदर में शरीक हुए। आप हजरत जानते हैं कि बदर की लड़ाई इस्लाम में मदीना मुनव्वरा जाने के बाद दूसरे हिजरी में सबसे पहली लड़ाई जो हुई ये गजवे बदर है, और उस गजवे बदर में असातिन या कुफार थे, कुफार के सब बड़े बड़े हजरत जो थे वो सारे के सारे क्या है कत्ल कर दिए गए थे। बदर की फजीलत इसी वजह से भी है और इसकी वजह से इस बदर के शरीक होने वाले को अल्लाह तबारक व ताला ने गुनाह भी माफ कर दिया और अल्लाह तबारक व ताला ने इनके बरकत इतनी की इनका नाम लेकर भी अगर कोई दुआ करता है तो अल्लाह तबारक व ताला उसकी दुआ को कबूल करते हैं। बहरहाल बदर में जो हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम भी फरमाते हैं कि जो फरिश्ते बदर की जंग में शरीक हुए थे तो फरिश्तों में उनका भी ऊंचा दर्जा है बदर में शरीक होने की वजह से। बहरहाल इस वजह से ये बहुत सारी फजीलत की चीज थी। हजरत उबादा इब्न सामित रजी अल्लाह तआला अन्हु है मन शहीदा बदरन, वो भी शहीदा मन शहीदा बदरन वह अहद नकबाई लैलतुल अकबा, लैलतुल अकबा के नकीबों में से एक नकीब है। मैंने गुज़िश्ता कल बताया था तुम्हें याद होगा कि हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही आने के 2 साल के बाद सूरह मुदस्सिर नाजिल हुई और सूरह मुदस्सिर में बताया गया कुम फानजिर व रब्बका फकब्बिर। हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तबलीग का हुक्म दिया गया, लोगों को दावत पेश करने का हुक्म दिया गया और हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत देनी शुरू की। हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूसरा हुक्म हुआ कि वंजिर अशीरतकल अकरबीन, अपने करीबी रिश्तेदारों को भी दावत दो। चुनांचे हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस जमाने के दस्तूर के मुताबिक सफा पहाड़ पर चढ़े और सफा पहाड़ पर चढ़ने के बाद मखसूस तरीके पर जिस तरीके से बड़ी अहमियत के साथ लोगों को जमा किया जाता है इस तरीके से लोगों को जमा किया। हर एक कबीले के हर एक बड़े बड़े शोबे के और बड़े आदमी का नाम लेकर ओ फुला ओ फुला ओ फुला आकर बताकर सबको जमा किया, और जमा करने के बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा कि मैं पहाड़ पर खड़ा हूँ और पहाड़ के उस साइड पर एक बहुत बड़ा लश्कर है जो हमला करने के लिए तैयार खड़ा है, अगर मैं ये कहूँ तो तुम बात मानोगे या नहीं, तुम्हें तो दिखाई नहीं दे रहा। फिर
फिर मेरे कहने की वजह से तुम बात को मानोगे या नहीं मानोगे, ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा। और उसके बाद सहाबा किराम रिजवानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन जो वहां लोग मौजूद थे, सहाबा नहीं बल्कि तमाम कुरैशी मक्का वाले लोग जो मौजूद थे, उन्होंने कहा, मा जर्रबना का अलैहि का कदीबन, हमने आपके ऊपर झूठ का कभी तजुर्बा नहीं किया, आपने जिंदगी में कभी झूठ नहीं बोला है, इस वजह से इस वक्त हमें दिखाई तो नहीं दे रहा, लेकिन आप कह रहे हैं कि बहुत बड़ा लश्कर है, तो आपके कहने की वजह से हम मानने के लिए तैयार हैं। उस पर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर इनको आखिरत का डर दिखलाया। उसी को सुनकर अबू लहब ने कहा, अले हाजा जमातना तब्बन लक, अले हाजा जमातना, और फिर अल्लाह तबारक वतआला ने तौबा की वगैरह वगैरह। बहरहाल हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह जल्ले जलालू की बेहतरीन की दावत देने के लिए जब भी मौका होता था, जहां भी मौका मिलता था, तो इंतहाई तौर पर, इज्तिमाई तौर पर, इनफिरादी तौर पर, चुपके चुपके, दिन में, रात में, जब भी कोई मौका होता था, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का वालों को अल्लाह तबारक वताला की दावत को पेश किया करते थे। मक्का वालों ने अब तक तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बहुत एहतराम करते थे, बहुत इज्जत करते थे, लेकिन जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहदानियत की दावत पेश करनी शुरू की, तो ये मुखालिफ हो गए, और मुखालिफ भी इतने हो गए कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान के लेने के लिए तैयार हो गए, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने तक का मुआहदा कर लिया। बहरहाल 10 हिजरी 10 इस्लामी बासत के 10 साल यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो रसूल बनाया गया था, उस वक्त से लेकर 10 साल तक हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खूब मेहनत करते रहे, खूब मेहनत करते रहे, लेकिन मक्का वालों में से चंद लोगों के अलावा किसी ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को नहीं मानी, और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सहाबाए किराम रिजवानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन को बहुत ही ज्यादा अजियत पहुंचाई। जैसा कि सीरतुल नबी वगैरह तुम पढ़ोगे या इब्तदाई इस्लाम के सालों को तुम देखोगे, तुमको पता चलेगा बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु, सोहेब रूमी रजी अल्लाह तआला अन्हु, मुसअब बिन उमैर रजी अल्लाह तआला अन्हु वगैरह, इन लोगों के ऊपर कैसी कैसी तकलीफें गुजरी है वो आपको मालूम है। बहरहाल हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावत देते रहे। ये हज का जो आजकल दस्तूर है, ये हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जमाने से जारी है, और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जमाने से लेकर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने तक हर साल लोग हज के लिए आया करते थे। मक्का मुकर्रमा की बैतुल्लाह का बहुत ही ज्यादा एहतराम था, बहुत ही ज्यादा वक़ार था। मुशरिक थे, लेकिन मुशरिक होने के बावजूद भी वो क्या मक्का मुकर्रमा का और बैतुल्लाह का बहुत एहतराम करते थे, और हज का जो दस्तूर है जिलहज्जा में, वो जिलहज्जा के में वो हज का दस्तूर उनके जमाने में कायम था। ये दूसरी बात रही कि हज में आमाल या काम वो लोग करते थे जो उनके अपने पसंद के होते थे, शरीयत की तरफ से नहीं। कुछ हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जमाने से बाकी रहे उमूर को अंजाम देते थे, लेकिन वैसे ही अशार का जमा होना, अपना या अपने खानदान वालों की क्या है अशार पढ़ना, मुशायरा करना वगैरह, ये चीजें होती थी, और बहुत अच्छे जो उमदा अशार समझे जाते थे उनको एजाज के तौर पर काबा शरीफ के ऊपर वो लटकाए भी जाते थे, सब मुअल्लका वगैरह जो उनका सुनना हो पापने, वो ये हज के दिनों में ये सारा होता था। बहरहाल हज के लिए लोग अतराफ से आते थे, इसी वजह से शव्वाल, जिलकद और जिलहज ये इनके यहाँ मुहर्रमात के महीने समझे जाते थे, जिसमें लड़ाई वगैरह नहीं की जा सकती, लड़ाई वगैरह नहीं होती थी, इसलिए कि हज के लिए आने जाने की सहूलत होती थी। बहरहाल हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो लोग हज के लिए आते थे, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको भी दावत देने के लिए पहुंच जाया करते थे, जाहिरी तौर पर भी और छुप छुपा कर भी। जाहिरी तौर पर जब जाते थे तो अबू जहल अबू लहब या अबू जहल अबू लहब के जो कारिंदे होते थे, वो सारे के सारे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तर्दीद क्या करते थे
और हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मजनून और पता क्या क्या कहा करते थे। हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर एक के पास जाकर दावत देते थे, कुरान पाक पढ़कर सुनाते थे और हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको दावत दिया करते थे। बाज मरतबा हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात के अंधेरे में भी दावत देने के लिए जाया करते थे, ताकि वो जो मुखालिफत करने वाले लोग हैं वो मुखालिफत करने वाले लोगों को पता ना चले और सही तौर पर पूरी वजाहत के साथ पूरी सफाई के साथ हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावत को पेश कर सके। हजरत जिब्रील अलैहि सल्लल्लाहु वसल्लम इकरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक लेकर नाजिल हुए थे, उसके 10 साल पूरे हो गए और ये जो साल है वो 11वां साल है और ये 11वां साल का हज का महीना है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मीना में जहाँ शैतान को कंकड़ियों मारने का और दुआ देने का तरीका है, उस जमाने में भी ये था। तो हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकबा के पास गए और वहां मदीना मुनव्वरा से औस और खजरज के कुछ लोग आए थे। हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको दावत दी। हजरत उबादा इब्ने सामित रजी अल्लाह तआला जो यहाँ पर जिक्र नाम जिक्र किया गया है, हजरत उबादा इब्ने सामित रजी अल्लाह तआला भी उस जमात में शरीक थे जिस जमात को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत दी। ये 6 आदमी थे, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको दावत दी और दावत देने के बाद उन लोगों को इस्लाम पेश किया। इन लोगों ने दावत को कबूल कर ली और ये मदीना मुनव्वरा के पहले 6 आदमी है जो क्या है मुसलमान हुए और ये नबुव्वत के 11वें साल में। हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन 11 के 11 आदमी को जिम्मेदार बिठाया है। नकीब इसको जिम्मेदार को कहते हैं, उनको जिम्मेदार बताया कि तुम लोग अपने अपने खानदान के अपने अपने लोगों के जिम्मेदार हो। लोगों अब तुम यहाँ से जाओगे तो जाकर लोगों को दावत देना, खुद तो तौहीद पर अमल करना है, शिर्क इख्तियार ना करना, इबादत करना है, ये करना है वो करना है, लेकिन इसके साथ साथ अब तुम्हारी जिम्मेदारी है कि इस हरकत को इस तहरीक को तुम और आगे बढ़ाओ। इसके लिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको जिम्मेदार बनाया, उनको नकी बनाया। उबाद इब्ने साबित भी उन्हीं 6 आदमियों में से थे। अब उसके बाद 1 साल पूरा हो गया, दूसरा साल आया, ये साल 12वां रिसालत का 12वां साल है और रिसालत के 12वें साल में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को फिर क्या है तबलीग के लिए पहुंचे और मदीना मुनव्वरा से औस और खजरज के लोग आए हुए थे, उनके सामने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत पेश की। जरा इसमें भी बता दो, पहले भी बताना था लेकिन एक है उसमें भी बता दो कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो भी कबीले के लोग आते थे दूर दूर से, हर एक को हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको दावत देते थे। कोई मानता था कोई नहीं मानता था, लेकिन दावत हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज में आने वाले सबको दिया करते थे। मदीना मुनव्वरा से भी लोग आए थे और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको भी दावत दी। अब मदीना मुनव्वरा में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आने की बहुत सारी अलामतें निशानियां बताए रखी थी, इसलिए तौरेत में जबूर में इंजील में बहुत सारी चीजें थी। तो ये तौरेत की वजह से यहूदी मदीना मुनव्वरा में बहुत ज्यादा आबाद हो गए थे, बहुत ज्यादा रह गए थे। एक बहुत बड़ा यमन में एक बहुत बेहतरीन इलाका था जो बहुत ही फल और फ्रूट वगैरह वहाँ पैदा होते थे, जन्नतानी यमीनी व शिमाल, वहाँ का तस्करा कुरान पाक में भी आया है और शुरा फरमाते हैं, मुहदिसीन और मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि इतने घने बागात थे कि अगर खाली टोकरा लेकर अगर कोई बाग के इस कोने से उस कोने तक तो गुजरता था तो ऊपर से इतने फ्रूट गिरते थे कि जिसकी वजह से वो क्या टोकरा भर जाया करता था। बहरहाल बहुत उमदा इलाका था। अल्लाह तबारक व ताला के साथ कुफ्र और शिर्क करने की वजह से अल्लाह ताला ने
उनको समझाया, नहीं समझे, फिर अल्लाह तबारक व ताला ने उनका, उन्होंने जो डैम बना रखा था, बंद बना रखा था, सदुल एरम जिसको कहा जाता है, उस बंद को तोड़ दिया। और उस बंद के तोड़ने की वजह से ऐसी खराबी आई, ऐसी हलाकत आई कि लोग उस जगह को छोड़कर भाग गए। आम मतनी होता ही है, जैसे हमारे यहाँ भी उकाई में बहुत बड़ा डैम बनाया गया है, अगर खुदा न खास्ता अगर वो डैम टूट जाए तो उकाई से लेकर रांदेर तक जितनी बस्तियां उस नदी के किनारे आती है वो सारे के सारे पानी में बह जाएगी, खत्म हो जाएगी। तो इसी तरीके से सद्दुल एरम की वजह से ये सारे के सारे बस्तियां गैर आबाद हो गई। तो वहां से दो आदमी, एक का नाम था औस और दूसरे का नाम था खजरज, वो अपनी जगह को छोड़कर वहां से चले, यमन से निकले। और यमन से निकलने के बाद क्या है, वो मदीना मुनव्वरा में आबाद आकर आबाद हो गए। अब यही दो दो आदमी जो थे उनसे दो खानदान चले, एक का नाम औस और दूसरे का नाम खजरज। और ये फिर एक एक में से कई हुए, पूरा खानदान हो गया। और पूरे खानदान में से क्या है, मदीना मुनव्वरा में ये लोग यहूदियों के साथ रहते थे, और जब तक यह कम थे वहां तक तो यहूदियों के ताबे रहे। लेकिन फिर जब इनकी भी आबादी ज्यादा बढ़ गई तो उनकी बस्तियां ज्यादा हो गई, और बस्तियों की वजह से फिर उनके अपने मुस्तकिलन उसूल और मुस्तकिल अपने आबादी और मुस्तकिल अपने अहकाम वगैरह करने लगे। लेकिन ये लोग चूंकि यहूदियों के साथ रहते थे, और यहूदी जो थे वो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ आवरी के कायल थे, इसलिए कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ आवरी के लिए अलामतें बताई थी, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने भी बताया था, अय्याति मिन बाद ही इस्मुहु अहमद। बहरहाल इस वजह से ये लोग जानते थे कि आखिरी नबी एक आने वाला है और वो मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत करेगा। इस वजह से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने के लिए ये लोग मदीना मुनव्वरा में आए थे। जब क्या है, औस और खजरत के साथ कोई झगड़ा होता था तो ये यहूद जो थे वो यही कहा करते थे, आखिरी जमाने में हम भी आने वाला है, हम उनकी इतबा करने वाले हैं, और क्या है, हम उनकी इतबा करके तुम्हारे पर गाली बजाएंगे, इस तरीके से दोस्त जमाया करते थे। बहरहाल इस वजह से ये मदीना वाले आजकल जो थे वो नबी आखिरुज़्ज़मां से कुछ ना कुछ वाकिफ थे। और जब हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत दी तो उस वक्त उन्होंने समझा कि यहूद जिसकी दावत दिया करते थे, यहूद जिसका क्या है हवाला दिया करते थे, आखिरी जमाने में एक नबी आने वाला है, ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही है, आ गया है, इनके बात को मान लेनी चाहिए। अगर हमने इनके बात को नहीं माना तो फिर वो लोग बात को मानकर शपथ ले जाएंगे, पहले ईमान लाने वाले बन जाएंगे। इस वजह से हमें औस और खजरज ने सोचा कि हमें पहले ईमान ले आना चाहिए। और उस वक्त पहले साल 6 आदमी, 12वें साल यानी नबूवत के 12वें साल में 12 आदमी हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ के ऊपर मुसलमान हो गए। हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमान होने के बाद उनको कलमा पढ़ाया, दावत दी, दावत देने के बाद क्या क्या करना है क्या क्या नहीं करना है वो बताया, और फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नकीब बनाया, जिम्मेदार बनाया कि तुम क्या करना, अब जा रहे हो तो जाकर अब तुम्हारी जिम्मेदारी है कि दूसरे लोगों को दावत दो, बल्ले को अन्नी या जो लोग यहाँ पर हाजिर नहीं है उनको बताना, ये सारी जिम्मेदारी नकीब की थी। तो 12 आदमी ये हो गए। दूसरे साल 12वें साल जो मुसलमान हुए वो 12 आदमी थे, उनको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नकीब बनाया। फिर ये गए, अब ये 13वां साल आ गया। 13वां साल में इन लोगों ने काम भी किया, कुछ लोग और भी आए, कुछ जहन पहले से भी बने हुए थे। हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमरा के पास ये लोग ठहरे हुए थे, रात को हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास गए और हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको दावत दी। तो एक बड़ी जमात उस वक्त तकरीबन क्या है 60 के करीब जो थे वो उस वक्त मुसलमान थे, और उन्होंने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दावत दी कि मक्का मुकरमा में आप 13 साल से काम कर रहे हैं, लेकिन ये लोग आपकी बातों को नहीं मानते, आप हमारे यहाँ हमारे पास आ जाइए, हम आपकी नुसरत करेंगे, मदद करेंगे, इयानत करेंगे और इस्लाम को फैलाने में मदद करेंगे।
ये उन्होंने ये बातचीत हुई। इस वक्त हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ में थे और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो लोग दावत दे रहे थे। उस वक्त हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला ने इन यहूदियों को कहा कि देखो, अभी तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दावत तो दे रहे हो, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ले जाने की बात भी कर रहे हो, लेकिन वहां ले जाने के बाद फिर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तुम छोड़ दोगे, किसी किस्म के क्या है तो नुसरत नहीं करोगे, उलझन मुसीबत परेशानी में मुब्तला हो जाओगे, तो ये मुनासिब नहीं है। अगर ऐसा ही है, तुम अगर ऐसा करना है तो अभी से छोड़ दो। हम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इयादत करने के लिए, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नुसरत के लिए, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत के लिए हम काफी है। उस वक्त इन लोगों ने कहा कि आप बिल्कुल फिक्र न करें, हम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी नुसरत और हिफाजत करेंगे, और अगर किसी ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमला किया तो हम खुद सब मिलकर उस हमले के लिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ होंगे वगैरह, ये सारा मुआहिदा हुआ। इसको पहले 12वें साल जो 12 मुसलमान हुए थे उसको अकवाए उला कहा जाता है, और फिर इसके बाद ये 13वें साल यानी तीसरे साल फिर जो इस्लाम ले आए उसको अकवाए सानिया कहा जाता है। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उबादा इब्ने सामित रजी अल्लाह तआला पहले 6 आदमी में यानी पहले साल भी, दूसरे साल भी और तीसरे साल भी उसमें वो शरीक थे। तो ये हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या है, मदीना मुनव्वरा जाने का, हिजरत करने का, या मदीना मुनव्वरा वालों को इस्लाम की दावत देने का, ये पूरा का पूरा इस किस्म का ये वाकया है। दो उबादा इब्ने सामित रजी अल्लाह तआला वकाना शहीदा बदरन, और हजरत उबादा इब्ने सामित रजी अल्लाह तआला बदर में शरीक हुए थे, और बदर का वाकया और बदर का कस्सा अब लोगों को मालूम है, और जो लोग बदर में शरीक हुए हैं उनका दर्जा भी बहुत बड़ा है। वह हुआ अहदुन नुकबाए लैलतुल अकबा, और लैलतुल अकबा जो था यानी पहला 12वां साल या 13वां साल, 12वां साल में जो हुआ उसको अकबाए उला कहा जाता है, 13वें साल में जो हुआ उसको अकबाए सानिया कहा जाता है। बहरहाल वह अहदुन नुकबाए लैलतुल अकबा, ये के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको कहा वहौलहु इसाबतुम मिन असहाबिही, और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हजरत उबादा इब्न सामित अकेले नहीं थे बल्कि हजरत उबादा इब्न सामित रजी अल्लाह तआला के साथ साथ और भी बहुत सारे हजरत मदीना मुनव्वरा से जो औस और खजरज के आए हुए थे वो लोग भी मौजूद थे। इसाबा का लफ्ज कहा गया, और इसी तरीके से दूसरा लफ्ज रहतुन का भी आता है जिसके माने एक जमात के आते हैं, 9, 10, 11 आदमी के ऊपर उसका इतलाक होता है, कभी उस ज्यादा भी होते हैं। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वहौलहु इसाबतुम मिन असहाबिही, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको कहा कि ठीक है, मेरी बात तुमको पसंद आई तो अब तुम मेरे साथ बैयत कर लो, बाय उन्हें बाय बेचने के माने हैं, और असल तो यहाँ पर मुआहिदा करने के माने में है कि तुम मेरे साथ एक मुआहिदा करो। बैयत भी मुआहिदा ही होता है कि तुम हम तुम्हारे आज से ये अहद करते हैं कि अल्लाह तबरक वाला को एक मानेंगे, अल्लाह तबरक वाला के साथ शिर्क नहीं करेंगे, और ये नहीं करेंगे, ये नहीं करेंगे, ये नहीं करेंगे, और इसी तरीके से दूसरे जो मुआहिदे होते हैं वो दूसरे किस्म के होते हैं, उसमें भी क्या है यही चीजें होती है कि बाज चीजें मुतय्यन की जाती है और उसके ऊपर मुआहिदा किया जाता है। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बायउनी अल्लाह तुशरिकु बिल्लाह शैया, मुझसे मुआहिदा करो कि हम अल्लाह तबरक व तआला के साथ न जात में न सिफात में किसी तरीके से किसी किस्म की भी कोई शिरकत वगैरह शिर्क नहीं करेंगे। अब यहाँ पर बायउनी के लफ्ज है, बायउनी में से बैत कर लो, बैत के माने आते हैं मुआहिदा। आजकल के जमाने में भी जो बैत की जाती है वो असल में मुआहिदा ही होता है कि हम अल्लाह तब अल्लाह तआला के अल्फाज उसके होते हैं, कहो बैत के मैंने अल्लाह तबारक व तआला से कि उसके वहदानियत पे कायल होंगे, शिरकत नहीं करेंगे,
बैठ के मैंने तौबा की, मैंने कुफ्र से, शिर्क से और नमाज छोड़ने से, चोरी करने से, यानी नमाज भी नहीं छोड़ेंगे, चोरी भी नहीं करेंगे, झूठ भी नहीं बोलेंगे, ये सब के सब क्या है, मुआहिदा किया जाता है। और इस मुआहिदा करने का फायदा ये होता है कि आदमी उन काम के करने के ऊपर बहुत ही ज्यादा एहतमाम करता है, बहुत ही ज्यादा चौकस हो जाता है, और उस सूरत में क्या है वो इन वायदों से पूरा करता है। तो सहाबाए किराम रिजवानुल्लाह तआला अलैहिम ने भी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ क्या है इस किस्म का मुआहिदा किया है, जिसको बैयत से ताबीर किया जाता है। बहरहाल बैयत ये एक मुआहिदा है, और जो आदमी इस वादे को पूरा करता है उसको फायदा होता है, जो आदमी वादे को पूरा नहीं करता उसका नुकसान होता है, जैसे आगे भी बयान करेंगे। लेकिन बैत एक मुआहिदा है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबाए किराम रिजवानुल्लाह तआला अलैहि मजमईन से अलग अलग मुआहिदे किए हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक मुआहिदा तो ये किया कि वहदानियत पर रहेंगे, अल्लाह तबारक व तआला के साथ किसी को शरीक नहीं गर्दानेंगे, शिर्क नहीं करेंगे, ये ईमान का मुआहिदा है। फिर इसके अलावा दूसरा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआहिदा किया लड़ाई के मौके पर कि हम लड़ेंगे और लड़ने में उस नहीं फिराएंगे और हिम्मत के साथ लड़ेंगे, मुकाबला करेंगे, ये क्या है लड़ाई का मुआहिदा है। फिर इसी तरीके से अखलाक के सिलसिले में भी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से मुआहिदे किए हैं के क्या है हर एक मुसलमान के साथ खैर के साथ पेश आएंगे, भलाई के साथ पेश आएंगे, और नुस्सा लिकुल्ली मुस्लिमीन वगैरह। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बैत के मुख्तलिफ किस्में, बैत के मुख्तलिफ सूरतें साबित है। बैत ईमान भी है, बैत जिहाद भी है, बैत इरशाद भी है, बैत अखलाक भी है, वगैरह वगैरह है। इन सारी चीजों से मालूम हुआ के बैत करना भी एक मसनून है, बैत करना भी सुन्नत है। आप हजरात ने भी बैत की हुई होगी, और अगर नहीं है तो बैत कर लेना चाहिए। समझ में आया नहीं? बैत एक मुआहिदा है हमारा और अल्लाह तबारक व ताला के साथ, इताअत और फरमाबरदारी का। और जब मुआहिदा किया जाता है तो उस मुआहिदा करने के बाद फिर अमल करना आसान हो जाता है, और अमल करना आसान हो जाना एक तो मुआहिदा की वजह से होता है, एक क्या है बरकत की वजह से होता है, एक सिलसिला में सारे नेक लोग होते हैं उनकी वजह से होता है। बहरहाल बैत के बहुत सारे फायदे हैं, इस वजह से बैत को सुन्नत समझना चाहिए। बैत जो आजकल होते हैं इसको बैत इरशाद कहते हैं, बैत जिहाद और है, बैत इस्लाम और है, और मैं जो अभी कह रहा हूँ वो बेहतर इरशाद है। वो अपने अखलाक को दुरुस्त करने के लिए, अपने अमल को दुरुस्त करने के लिए बैत की जाती है, और ये बैत जो है ये भी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है। बाय ऊनी अला अल्लाह तुशरिकु बिल्लाह शैया, क्या अल्लाह तबारक व तआला की जात के साथ, अल्लाह तबारक व तआला की सिफात के साथ किसी को शरीक नहीं करना चाहिए। इस्लाम एक ऐसा मजहब है कि वो सिर्फ एक इबादत, एक खुदा की इबादत को चाहता है, और सिर्फ एक खुदा की परस्तिश, एक खुदा की इबादत, एक खुदा की पूजा को चाहता है। इसी वजह से स्कूल में हम लोगों को बताया गया था कि इस्लाम एकेश्वरावाद, एक ईश्वर को मानने वाला, एक खुदा को मानने वाला मजहब है। हमारा मजहब जो है सिर्फ अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह ही की इबादत की जाती है, अल्लाह के अलावा कोई भी अल्लाह तबारक व ताला का शरीक नहीं है, ना अल्लाह तबारक व ताला की जात में शरीक है, ना अल्लाह तबारक व ताला के सिफात में शरीक। जो लोग हमें कहते हैं कि अल्लाह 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 नहीं देता तो वो औलिया अल्लाह देते हैं, हजरत अजमेरी, हजरत क्या है ख्वाजा अजमेरी, हजरत अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह ताला अलैहि वगैरह की तरफ, ये भी एक किस्म का शिर्क है, ये मुसलमान नहीं। अल्लाह तबारक व ताला की जात में भी कोई शरीक नहीं, रिस्क तो सिर्फ अल्लाह ही देता है, अल्लाह के अलावा कोई रज्जाक नहीं।
पैदा करने वाला ही अल्लाह है, पैदा करने वाला अल्लाह के अलावा कोई नहीं, मारने वाला भी अल्लाह तबारक व ताला है, होल युही व उम्मीद, मारने वाला भी अल्लाह तबारक व ताला ही है। तो अल्लाह तबारक व ताला की जितनी सिफात है उन सिफात में अल्लाह तबारक व ताला का कोई शरीक नहीं। फरिश्ते या फरिश्ते के अलावा दूसरे जो भी हैं वो सब अल्लाह तबारक व ताला के बंदे हैं। अल्लाह तबारक व ताला ने उनको जो खिदमत सुपुर्द की है वो ही खिदमत कर रहे हैं, और अल्लाह तबारक व ताला की रजा के खिलाफ कुछ भी नहीं कर सकते, उनका कोई अख्तियार नहीं। ये है सही तौहीद। हमें सही तौहीद ला इलाहा इल्लल्लाह के ऊपर पूरा अमल करना चाहिए, और ला इलाहा इल्लल्लाह को हमें पूरी तरीके से मानना चाहिए। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बायऊनी इस बात के ऊपर, अल्लाह तो शरीकु बिल्ला है शैया वाला तसरिको, और न चोरी नहीं करेंगे। अखलाक के सैया बुरी आदतों में से बहुत सारी बुरी आदतें हैं, इनमें से आजकल हर एक आदमी यही चाहता है कि दूसरे का माल चुपके से मैं ले लूं, मेरे पास आ जाए, और उस वजह से वो चोरी करता है। वला तुसरिकु वला तजनु, और इसी तरीके से जीना ना करोगे, जीना भी अखलाक के रजीना में से है और बहुत बुरी आदतों में से बुरी आदत है जीना करना, और बुरी आदत है चोरी करना। वला तुसरिकु वला तजनु, जीना के जरिए से जो एक नसब का सिलसिला है वो नसब का सिलसिला गड़बड़ा जाता है, पता नहीं क्या है, कहाँ कहीं कहीं से औरतें क्या है अपने पेट में बच्चे को लेकर आकर बता दिया करती। बहरहाल वाला तख्तलू औलादकुम, और तीसरी बुरी आदत उस जमाने में थी, आजकल भी जो बैत की जाती है उस बैत में जो ज्यादा बुराई फैली हुई हो उस बुराई बुराइयों से खास तौर पर क्या है तौबा कराई जाती है। बहरहाल उस जमाने में औलाद को कत्ल करने का मामूल था, औलाद को कत्ल कर दिया करते थे, और कत्ल करने की दो वजह पुराने पाक में भी जिक्र की गई है। एक तो ये है कि अगर औलाद ज्यादा हो गई तो हम उसको खिलाएंगे पिलाएंगे कहाँ से, हालांकि रज़ाक अल्लाह तबारक व ताला है, इसलिए अल्लाह तबारक व ताला ने पुराने पाक में फरमाया, नहनु नरज़ुकुकुम, हम तुमको रोजी देते हैं और उनको भी रोजी देंगे, इसलिए खाएंगे पिलाएंगे कहाँ से, रोजी कहाँ से आएगी, ये समझकर औलाद को कत्ल मत करो। और बाद मर्तबा औलाद में लड़कियों को भी जिंदा दरगोर कर दिया करते थे शर्म के मारे कि हमारी लड़कियां किसी दूसरे के पास जाएगी और दूसरे के साथ निकाह कराना पड़ेगा, और वो उनको ऊपर ये होगा ये होगा ये होगा, और ये हमारे लिए शर्म की बात होगी, इस वजह से वो लड़कियों को जिंदा दरगोर कर दिया करते थे। बहरहाल हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा वालों से जो बैत की, और उस बैत में हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बात बताई उनमें से पहली बात जो बताई वो ये बताई कि ला तुशरिकु बिही शैया, अल्लाह तबारक व ताला के साथ किसी को शरीक न ठहराना, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह के ऊपर अमल करना, और न चोरी करना, न जिना करना, न अपने औलाद को कत्ल करना, और चौथी चीज बताई वला तातू बोहतानन, और कोई बोहतान न लगाना जो बोहतान लगा रहे हो, बैन अईदीकुम और जो लिखो, ये किनाया कर दिया इस बात की तरफ कि आदमी जो तोहमत वगैरह लगाता है तो वो तोहमत जो है मुख्तलिफ किस्म की होती है, बैन अईदीकुम बैन अईदीकुम और जो अईदीकुम के माने हाथ, और अर्जुलकुम के माने रिज, हमारे दोनों हाथ और दोनों पाँव के दरमियान, यानी सामने के माने में भी आता है, फिर इसके साथ साथ क्या है शर्मगाह के माने में भी आता है कि दोनों हाथ और दोनों पैर के दरमियान है, यानी उसमें क्या है शादी तो करे किसी के साथ और फिर जीना करे फुलाने के साथ दूसरों के साथ, और फिर उनके औलाद को लेकर आकर यही बता दे कि ये तेरी औलाद है। इस वजह से कहते हैं कि तोहमत लगाना, झूठी तोहमत लगाना वगैरह, इससे भी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है। तफ्तरूनहु बैन अईदीकुम, और जो मौजूदा जमाने में भी बोहतान का सिलसिला बहुत ज्यादा जारी है, अगर कोई आदमी किसी औरत के साथ एक आध मिनट के लिए, दो चार मिनट के लिए
खान जी, मैं चुपके से बात करने के लिए खड़ा हो गया तो फिर हम फौरन तोहमत लगा देते हैं कि इसको तो फलाने के साथ ऐसा है और इसने इस इलू इलू है, पता नहीं क्या है, समझ में आया नहीं। तो ये सब ऐसी चीजें हैं, तोहमत नहीं लगानी चाहिए। जब तक कि कोई बात पक्की तौर पर साबित न हो जाए, वहां तक किसी बात को गलत तरीके पर किसी के साथ में जिक्र नहीं करना चाहिए। वला तासो फी मारूफिन, और नाफरमानी करो ना गुनाह करो तुम किसी मारूफ में, यानी तकवा वगैरह में, जो जिस शरीर की तरफ से अच्छी बताई गई है उसके ऊपर अमल करना चाहिए और उसकी खिलाफ वर्जी नहीं करनी चाहिए। नमाज अच्छी चीज है, उसको पढ़ना चाहिए, उसको छोड़ना नहीं चाहिए। वला तासो फी मारूफिन, हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके साथ ये मुआहदे, चंद चीजों का ये मुआहदा किया, और इन जिन जिन चीजों का मुआहदा किया है तुम देखोगे तो ये वही चीज है जो आम वतन दुनिया में फसाद का और आम वतन अल्लाह तबारक तआला की नाराजगी का सबब जरिया होती है। बहरहाल हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे तौबा करने का हुक्म दिया और ये बताया कि हम तौबा करते हैं और आइंदा ये काम नहीं करेंगे, जिसकी वजह से मालों की हिफाजत हो, नस्ब की हिफाजत हो, लोगों की इज्जत और एहतराम पाया जाए, वगैरह वगैरह सारा। फमन वफा मिनकुम, तो जिस आदमी ने इसको पूरा किया यानी बैत की, अभी जैसे मैंने दरमियान में बताया था कि मौजूदा जमाने में बैत इरशाद और तलकीन, पीरी मुरीदी की बात जो होती है उसमें बैत होती है, और उस बैत में पीर साहब बैत लेते वो कहते हैं कहो तौबा की मैंने कुफ्र से, शिर्क से, बिदअत से, नमाज छोड़ने से, चोरी करने से, झूठ बोलने से, पराया माल ना हक खाने से और हर गुना से, समझ में आया नहीं। तो इस और इसमें जो जहां जहां जो हो, मसलन तालिब इल्म से अगर कोई बैत कर रहा हो तो उसमें और बढ़ा दे कि लवादत करने से, या इसके अलावा क्या है, कहीं झूठ बोला जा रहा हो, आमतन होता ही है तो झूठ से तो तौबा कराई जाती है, और इसके अलावा तोहमत वगैरह से। अब किसी आदमी ने तौबा बैत की और बैत करने के बाद जिन जिन चीजों से तौबा की थी उनसे वो मुकम्मल तौर पर बचा और एहतमाम किया, और वो काम उसने नहीं किया। चुनांचे बहुत सारे लोग होते हैं कि जो बैत की है और उस बैत करने के बाद ना नमाज छोड़ते हैं, ना रोजा छोड़ते हैं, ना झूठ बोलते हैं, ना पराए माल, ना हक खाते हैं, वगैरह वगैरह। अगर किसी आदमी ने उसको पूरी तरीके से अंजाम दिया, फमन वफा मिनकुम, तुम में से जिस आदमी ने पूरा किया, फअजरुहु अलल्लाह, उसका अजर अल्लाह तबरक वाला के ऊपर है कि अल्लाह तबरक वाला उसको सवाब अता फरमाएगा। बहरहाल जो काम अच्छे हैं, जो काम दुरुस्त हैं, जो काम नेक हैं, जो काम करने का अल्लाह तबरक व तआला ने हमें हुक्म दिया है, अगर उस काम को हम खालिस अल्लाह तबरक व तआला की रजा के लिए करते हैं तो अल्लाह तबरक व तआला उसका बदला भी हमें अता फरमाएगा, वो काम हमारे जाये नहीं जाएंगे। इन अल्लाह ला युजी अमल आमिर, इन किसी अमल करने वाले कामों को अल्लाह तआला जाये नहीं करता, बल्कि मिन खैरिन यरा व शर्रिन यरा, खैर हो तो वो भी अल्लाह तबरक व तआला पर दिखलाता है, शर हो तो अल्लाह तबारक वाला उसको भी बता देता है। बहरहाल फमन वफा मिनकुम फअजरुहु अलल्लाह, वमन असाब, और जिस आदमी ने वादा की खिलाफी की, कहो झूठ नहीं बोलूंगा और झूठ बोलने लगा, नमाज पढ़ूंगा और नमाज उसने नहीं पढ़ी, अगर इस किस्म का उसने वादा खिलाफी की, नौ चिल्ले दूंगा और फिर नौ चिल्ले मैं नहीं दिया, ये भी वादा खिलाफ भी है। लेकिन आप लोगों ने तो अभी वादा किया ही नहीं होगा, इसलिए कोई हर्ज की बात नहीं, लेकिन अनकरी वादा करोगे तो नौ चिल्लेगा। बहरहाल फमन वफा मिनकुम फअजरुहु अलल्लाह, वमन असाब मिन जालिका शैयन फउकिब फि दुनिया फहुवा कफारतुन ला। अब यहां पर एक दूसरा मसला है कि आदमी के ऊपर जो आफत, बलिया, परेशानी, उलझन, मुसीबत, तकलीफ वगैरह आती है, आदमी के ऊपर जो तकलीफ वगैरह आती है वो क्यों आती है, याद रखना चाहिए कि वो एक वजह नहीं। आमतन तो ये होता है
कि हम अल्लाह तबारक व ताला के अहकामात के मुताबिक जिंदगी गुजार रहे हैं तो अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से नेमतें, सहूलतें, रहमतें, फजीलतें नाजिल होती रहती है। और अगर गुनाह का काम करे तो अल्लाह तबारक व ताला क्या करते हैं, जरा सा हमें झंझोड़ते हैं और तंबीह करते हैं कि देखो ये जिस लाइन पर तुम चल रहे हो तुम्हारी गाड़ी पटरी से उतर रही है, इसलिए फिर तौबा कर लो और फिर पटरी पर चलो, सही तौर पर चलो। तो कभी मुसीबत आती है तंबीह के लिए, कभी मुसीबत आती है अल्लाह तबारक व ताला इम्तिहान लेना चाहते हैं कि ये मेरा बंदा जो है मेरे बात को बहुत मानता है, मेरे साथ बहुत एतमाद और एतकाद करता है, मैं जरा उसको इम्तिहान कर लूं उसका कि ये इम्तिहान में कामयाब होता है या इम्तिहान में कामयाब नहीं होता। तो इम्तिहान की वजह से भी होता है, बहरहाल दोनों में फर्क है। वो फर्क खास याद रख कि जिस तकलीफ और मुसीबत की वजह से तुम्हारा दिल परेशान हो, उलझन हो, तो समझ लेना ये गुनाह की वजह से है। इस वजह से हमारी लाइन गाड़ी जो है पटरी से उतर गई है, उसको फिर पटरी पर लाने की गुनाह की तरफ मुतवज्जे हो गए हैं, गुनाह को छोड़कर तौबा करने की और इस्तिग़फ़ार करने की और गुनाह से बचने की कोशिश करनी चाहिए। और बाज़ मरतबा ऐसा होता है कि आदमी को तकलीफ होती है, तकलीफ की वजह से रंज, परेशानी और उलझन तो होती ही है, वो तो खत्म होने वाली नहीं। उंगली कटेगी तो कटने की वजह से वो तकलीफ तो होगी जो तुम जानते हो, लेकिन कल्ब जो है, दिल जो है, वो बाज मरतबा मुतमईन होता है, दिल परेशान नहीं होता। अरे समझ में आ रहा है क्या? नहीं, अगर तकलीफ के बाद अगर तुम्हारा दिल परेशान हो तो समझना कि ये अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से तंबीह है, अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से हमें बतलाया जाता है कि हमारी लाइन गलत हो रही है, उस लाइन को दुरुस्त करो, तौबा करो, इस्तिगफार करो और आमाल को दुरुस्त करो। जो परेशानी है, जो तकलीफ है, इंशाल्लाह दूर हो जाएगी। और बाज मरतबा ये होता है कि तकलीफ भी है, बुखार आ रहा है, बदन गिर गए, हाथ टूट गया, तकलीफ तो है लेकिन दिल अंदर से मुतमईन होता है, दिल परेशान नहीं होता। अगर दिल परेशान ना हो तो ये समझ लेना ना कि अल्लाह की तरफ से ये आजमाइश है, अल्लाह की तरफ से इत्मीनान इम्तिहान है कि तुम सही चल रहे हो कि नहीं। इसका आजमाने के लिए अल्लाह तबारक व ताला ने ये तकलीफ दी है और इस तकलीफ की वजह से रंज तो होगा, परेशानी तो होगी, लेकिन दिल परेशान नहीं होगा, दिल मुतमईन होगा। समझे? अमा मैं जब डबेल में था तो हमारा एक दोस्त था, वो बहुत अच्छा था, मदरसे मुदरिस भी, मदरसे में काम मुलाजिम भी था, बहुत अच्छा दोस्त था हमारा। वो रिक्शे में आ रहा था तो रिक्शा का एक्सीडेंट हो गया, हाथ में लगा, पाँव में लगा। तो 2-3 दिन के बाद हम उसकी इयादत के लिए गए, मेरा खास दोस्त था इसलिए मैंने उसे पूछा कि भाई देखो एक्सीडेंट हुआ है, हाथ पाँव टूटे हैं, जाहिर बात है तकलीफ तो होगी, रंज तो होगा ही, लेकिन मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि इतनी तकलीफ और रंज के बावजूद तुम्हारे दिल का हाल क्या है, दिल मुतमईन है या दिल मुतमईन नहीं है? तो उन्होंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह दिल बहुत मुतमईन है, मुझे कोई दिल परेशानी नहीं, कोई फिक्र नहीं, कोई उलझन नहीं, और दिल में जरा सी भी तशद्दुद और दिल में जरा सी भी खराबी नहीं, मुतमईन है मेरा दिल। तो मैंने कहा कि फिर तो खुशखबरी सुन लो कि ये जो तुम्हारा एक्सीडेंट हुआ है वो अल्लाह तबारक व ताला ने गुनाह की सजा के लिए नहीं, बल्कि अल्लाह तबारक व ताला ने तुम्हारे इम्तिहान के लिए और रफे दर्जात के लिए किया है। अल्लाह जल्ल जलालहू व मन वालहू ने हमारे लिए पहले ही से ऊंचे दर्जात मुकर्रर कर रखे हैं, लेकिन उस ऊंचे दर्जात के बराबर हमारे से इबादत नहीं होती। तो इस किस्म की चीजें अल्लाह तबारक व ताला अता फरमा देते हैं कि जिसकी वजह से हम सबर करते हैं और सबर करने की वजह से उस दर्जात के हकदार बन जाते हैं
और अल्लाह ताला जन्नत में वो दर्जा ऊंचे ऊंचे दर्जा अच्छी तरीके से इस बात को याद रख। समझ में आ गया? जब ये बात समझ में आ गई तो अब यहाँ पर ये देखो, अगर इस अब ये इस बैत के सिलसिले में देखो कि जिस आदमी ने बैत की, बैत करने के बाद उसने जो वादा किया था, जो मुआहिदा किया था, उस मुआहिदे को उसने पूरा किया, फ अजरहू अला अल्लाह, तो अल्लाह तबारक व तआला उसको अजर अता फरमाएंगे, जन्नतुल फिरदौस में उसको आला दर्जा मिलेगा। और जिस आदमी ने फमन वफा मिनकुम फौजरहू अल्लाह वमन असाब मिन जाले का शयन, और इनमें से अगर कोई चीज उसको हासिल हुई, यानी वादा खिलाफी में कोई चीज हो गई, उसे जिना हो गया, वादा खिलाफी में नमाज छूट गई, वादा खिलाफी में झूठ बोल दिया उसने, या नमाज कोई और बात हो गई, फूकिबा फी दुनिया, बस उसको दुनिया में सजा दी गई, फहुवा कफारतुन लहू, तो वो उसके लिए कफारा हो जाएगा। अब जब मैंने ये बात पहले तुमको समझा दी, वो समझ में आ गई हो, तो उस सब देखना, अगर तुमने कुछ खिलाफ वर्जी की और खिलाफ वर्जी करने के बाद अगर तुमको कोई सजा के तौर पर कोई तकलीफ आई, तो अब ये तकलीफ जो है तुम्हारे लिए कफारा होगा, या तुमको फिर सच्चे तौबा करनी पड़ेगी। यानी ये जो जो सजाएं हैं शरीयत की तरफ से, जो सजाएं मुकरर की गई है, चोरी करोगे तो हाथ काटा जाएगा, जिना करोगे तो 100 कोड़े मारे जाएंगे, जिना करोगे तो क्या है रजम किया जाएगा, अगर किसी कत्ल किया तो तुम्हें कत्ल कर दिया जाएगा। ये जो सजाएं हैं, ये अगर किसी आदमी ने वो काम किया और उस काम करने की वजह से ये सजा उसको दी गई, तो ये सजा उसके लिए कफारा होगी या ये सजा कफारा नहीं होगी? सजा सिर्फ गुनाहों से बचने के लिए जज्र का काम करेगी या कफारा होगी? इस मसले में अइम्मा के दरमियान में इख्तिलाफ है। खुद इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह और इमाम शाफी रहमतुल्लाह ताला अलैह वगैरह के दरमियान में भी इख्तिलाफ है। हजरत इमाम शाफी रहमतुल्लाह ताला अलैह वगैरह फरमाते हैं कि अगर किसी आदमी ने कोई गुनाह किया और गुनाह की वजह से कोई उनको सजा दी गई, मसलन 100 कोड़े मारे गए, 40 कोड़े मारे गए, जैसा शराब की वजह से मारे जाते हैं, या इस किस्म के, तो ये कोड़े उसके लिए कफारा हो जाएंगे या कफारा नहीं होंगे? इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह के नजदीक कफारा हो जाएंगे। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह से निकल ये किया जाता है कि हमारे नजदीक वो कफारा नहीं होंगे। लेकिन मुहक्किकीन जो है, शेख इब्ने हुमाम रहमतुल्लाह ताला अलैह या इनके अलावा दूसरे हमारे अकाबरीन हजरत शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह वगैरह, उन लोगों की तहरीर से ये मालूम होता है कि इमाम साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह से साफ और सराहतन तो कहीं नहीं लिखा गया कि ये होंगे, ये जज़र और तौबीख के लिए होगा, डराने के लिए होगा, ये तौबा के लिए नहीं होगा। बहरहाल बाद में ये इस किस्म की चीजें जिक्र की जाती है के यहाँ, कि ये जो सजाएं हैं वो सजाएं क्या है, जज़र और तौबीख के लिए है। ये सजाएं इसलिए मुकर्रर की गई है कि इस सजा के डर के मारे आदमी गुनाह करने से रुक जाए। इनको अगर गुनाह किया है और उनको ये सजा मिली है, तो फिर उस सूरत में ये सजा तौबा के कायम मकाम नहीं होगी, मुस्तकिलन उनको गुनाह से तौबा करनी पड़ेगी। जब वो तौबा करेगा तो उस गुनाह वो तौबा उसका वो गुनाह माफ होगा, वरना अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ फिर इसको क्या है, सजा दी जाएगी। तो ये जो सजाएं हैं ये क्या है, किस चीज के लिए है, जज्र के लिए है या तौबा के लिए कफारा के तौर पर है, इसमें हमारा और इमाम शाफी रहमतुल्लाह ताला अलैहि वगैरह का और खुद हनफ के यहाँ भी इस मसले में इख्तिलाफ है। बहरहाल हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, वमन असाब मिन ज़ालिका शयन फऊकिब फी दुनिया, अगर दुनिया में उसको सजा दी गई, वो कफारतुन लहू, वो उसके लिए कफार होगी। वमन असाब मिन ज़ालिका शयन थुम्मा सतरहुल्लाह, देखो बाज चीजें ऐसी होती है कि आदमी गुनाह करता है,
तो उस गुना की वजह से अल्लाह तबरक व ताला क्या है उस गुना को भी छुपा लेते हैं। अल्लाह ताला सत्तार है, सत्तारुल्युब है, इसलिए अल्लाह तबरक व ताला हमारी हर हरकत को अच्छी तरीके से जानता है। अल्लाह तबरक व ताला हमारी हर हरकत को देखता है और अल्लाह तबरक व ताला को हमारी हर हरकतें मालूम है, लेकिन इसके बावजूद अल्लाह तबरक व ताला क्यों करता है। एक बहुत बारीक बात बता रहा हूँ, याद रखना कि हम लोगों ने भी बहुत सारे गुनाह किए और हर एक आदमी को मालूम है कि ये गुनाह मैंने जो किया है वो गुनाह मैं जानता हूँ, मेरा अल्लाह जानता है और इसके अलावा और दूसरा कोई नहीं जानता। अगर अल्लाह जल्ला जलालहू ने सत्तारी फरमाई है और ये गुनाह तुम्हारे और अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता, तो तुम्हें भी कोशिश करनी चाहिए कि इस गुनाह को किसी को पता ना चले, बल्कि इस्तेगफार तो करना है, इस्तेगफार तो जरूर कीजिए, लेकिन क्या है लोगों के सामने उस गुनाह का तज़किरा भी मत कीजिए, अपने गुनाह को मत बताइए। अगर ऐसा करोगे तो अल्लाह तबारक व ताला हो सकता है के बगैर तौबा के भी तुम्हारे गुनाह को माफ कर दे, वो तो माफ करने वाला है। एक हदीस आती है, दूसरी यहाँ आएगी, कयामत के दिन अल्लाह तबारक व ताला अपने एक बंदे को बुलाएगा और फिर उसके ऊपर अपनी रजा की चादर डालेगा और चादर डालने के बाद सिर्फ वो होगा और अल्लाह होगा, आप भी हो सकते हैं, मैं भी हो सकता हूं, और अल्लाह ताला कहेगा कि बंदे तूने ये गुनाह किया था, ये गुनाह किया था, ये गुनाह किया था, ये गुनाह किया था, छोटे छोटे गुनाह अल्लाह तबारक व ताला शुमार कराएगा, ये आदमी कबूल कर लेगा कि हाँ अल्लाह किया था किया था किया था, और वो डरेगा कि ये तो सारे छोटे छोटे गुनाह है, मेरे तो बड़े बड़े गुनाह भी मैंने किए हैं। अल्लाह तबारक व ताला उस गुनाह को बतलाएंगे, अल्लाह को तो मालूम है, अल्लाह ताला बताएंगे, उसके सजा देंगे तो क्या होगा। अगर ये सोच रहा होगा इसमें, अल्लाह तबारक व ताला कहेगा कि बंदे तूने गुनाह किया था, मैंने उसको छुपाया था और आज भी मैं छुपा रहा हूं, और जो गुनाह तुमसे हुए हैं उन सारे गुनाहों को मैं माफ कर रहा हूं। उस गुनाह को अब मैं लोगों के सामने जाहिर नहीं कर रहा कि तूने ये गुनाह किया था, ये गुनाह किया था, जाओ मैं माफ कर रहा हूं। उस वक्त वो बंदा कहेगा या अल्लाह मैंने वो बड़े बड़े गुनाह भी किए थे जो अभी जिक्र नहीं किए गए, तो अल्लाह तबारक व ताला उनको भी माफ कर लेगा। तो मेरा कहने का मकसद ये है कि ऐसे गुनाह जो हमने किए हैं और उसकी सत्तारी अल्लाह तबारक व ताला ने फरमा रखी है, तो उसको किसी के सामने अपनी बहादुरी में जाहिर नहीं करना चाहिए और मैंने ऐसा है और ऐसा है और ऐसा है और मैंने ये किया था, फलाने में ये किया था और फलाने में यूं किया था और ये बहादुरी और ये मेरी बहादुरी है। बहादुरी में इस किस्म की चीजें हम क्या बयान करना शुरू कर देते हैं, ये नहीं करना चाहिए। जो अल्लाह तबारक व ताला ने छुपाए हुए हैं, सत्तारी फरमाई है, तो इस सत्तारी को बाकी रखो, अल्लाह तबारक व ताला को हो सकता है कि अल्लाह ताला इसको मुकम्मल माफ भी फरमा ले। बहरहाल मुसनी रहमतुल्लाह ताला ने यहाँ पर जो हदीस है उसमें ये बताया गया है, अगर वाला तासो फी मारूफिन फमन वफा मिनकुम फअजरुहु अलल्लाह वमन असाब मिन ज़ालिका, अगर तुमने कोई गुनाह कर लिया, वादा खिलाफी कर ली जिसकी वजह से अल्लाह तबारक व ताला ने कोई मुसीबत नाजिल कर दी, अल्लाह तबारक व ताला ने तकलीफ दे दी, सजा दे दी, फूकिबा फिद दुनिया, तो ये तुम्हारे लिए कफारा हो जाएगा। वमन असाब मिन ज़ालिका शय्यन, और अगर तुमने कोई गुनाह किया, सुम सतरहुल्लाहु, फिर अल्लाह तबारक व ताला ने उसको छुपाया, फहुवा इलल्लाह, पर अल्लाह तबारक व ताला की मर्जी के मुताबिक है, अल्लाह चाहे तो माफ फरमा देगा और अल्लाह चाहे तो सजा देगा, लेकिन अल्लाह ताला ने जब अब तक सत्तारी फरमाई है तो अल्लाह ताला सत्तारुल उयूब है, इंशाअल्लाह कयामत में भी लोगों के सामने जाहिर नहीं करेगा। इंशा अफान हो इंशा अकबो हो फबाया ना हो अलाजाले का, साहबा फरमाते हैं कि हमने इस सिलसिले में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ के ऊपर बैत फरमाई, ये बैतुल अकबा सानिया कहलाती है, यानी 13वें साल में
ये बैत हुई और तकरीबन 60 से कुछ ज्यादा आदमी मुसलमान हो गए और उन्होंने हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दावत दी, और इस दावत के ऊपर हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर हिजरत करके मदीना मुनव्वरा तशरीफ ले गए। पहले सहाबा को भेजा और फिर हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा तशरीफ ले गए। बहरहाल तो चूंकि यहाँ पर हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अनसार से मोहब्बत करने का हुक्म दिया था और अनसार से मोहब्बत करना मिनल ईमान बताया था। ये अनसार से मोहब्बत करना क्यों? इस वजह से कि इन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ के ऊपर बैत की, बैत करने के बाद उसको पूरा किया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वादा किया और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ले गए, और ले जाने के बाद उन्होंने मदीना मुनव्वरा में सहारा दिया, और इनके सहारा की वजह से इस्लाम पूरी दुनिया में फैल गया। तो इस्लाम के फैलने का सबब और जरिया बने, इस वजह से इनके साथ मोहब्बत करना चाहिए, और इनके साथ दुश्मनी करेगा, बुग्ज करेगा, वो इस्लाम के साथ बुग्ज करने वाले के माने करार दिया जाएगा। बहरहाल इस वजह से मुसनफ रहमतुल्लाह अलैह ने इस हदीस को बाब बिला तर्जमा के तहत में जिक्र किया है। سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله السلام وبركاته. عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. अच्छी तरीके से समझ में आया कि नहीं, ये अहम है। अगर समझ में आ जी गया हो तो बहुत ही मुबारक है, अल्लाह ताला मुबारक करे। अमीन आमीन।